अब देखो भाई तुम जादू, ठीक है। ये जब हम छोटे यूट्यूबर थे ना तब क्या करते थे, मतलब जब हमने चैनल शुरू किया था ना तब ऐसे बहुत सारे मज़ेदार हम एक्सपेरिमेंट्स करते थे छोटी सी इंक के साथ में, लेकिन अभी हमारे पास इंक बहुत ज़्यादा है। देखना देखना गाइस, 1 2 3, ये बोट भागी वाह यार, एक और दे गाइस, छोटी बोट ये देखो अभी भाग रही है, ये छोटी बोट भागी और तीर खुद से खुद ही टकरा गई भाई।